Now open your books to page number 1616. You did the questions and answers yesterday. Let's just revise that once quickly. Page number 1616. Excuse me, ma'am. Yes. Ma'am, 1616. Yes. Thank you, ma'am. Welcome. All right. The first question was, who has given us the gift of nature? You remember in the last model science class? Excuse me, ma'am. Yes. Ma'am, which period? Model science. Ma'am. Page number 16. We were doing the lesson, caring for the planet and question and answers. Now just let's read that. Who has given us the gift of nature? I gave you the answer. God has given us the gift of nature. Then name the things we get from nature. We get air, water, fruits, flowers, animals and butterflies from nature. Who is destroying nature? Human beings are destroying nature. How can we show our love for nature? We can show our love for nature by taking care of it. Then you have the fill in the blanks. We must be thankful to nature. Nature has given us a lot of things. Next, we enjoy the fragrance of beautiful flowers. Fragrance is a smell. You remember I told you in the last class, fragrance is a beautiful smell that comes from the flowers. Even now we have the time to reduce air pollution. The more we love nature, the more it will serve us. Hum jitna zyada nature ki care karenge, utna zyada nature humko bhi care karega aur humko serve karega, hume sab kuch provide karega. Then you have the boxes which say, I can show my love for nature by putting out the lights when I go out of a room. जब आप अपने रूम से बाहर जाते हैं और उस रूम में आपको लाइट की ज़रूरत नहीं है, आप लाइट को ऑफ करके जाएंगे. दैट इज़ यू आर सेविंग इलेक्ट्रिसिटी, यू आर सेविंग एनर्जी. देन द नेक्स्ट वन इट सेज थ्रोइंग गार्बेज इन द बिन. गार्बेज हैज़ टू बी थ्रोन इन द बिन. डस्टबिन में डालना है गार्बेज. नेक्स्ट, टेकिंग केयर ऑफ आर पेट्स एट होम. अगर आपके पास घर में पेट्स हैं, यू हैव टू टेक केयर ऑफ दोज पेट्स. रेगुलरली टाइम पे उनको खाना देना है. डॉग्स हैं तो उनको घुमाने ले जाना है. सब कुछ करना है आपको. सो वी हैव टू टेक केयर ऑफ ऑल द pets that we have at home. Then you have taking care of our pets at home. And then the next is closing the taps after using. Morning mein brush karte hain, tap use karte hain pani, uske baad aapko tap close karna hai. You have to close the tap. You don't have to keep it ओपन एंड द वाटर कि आप ब्रश कर रहे हैं और उसके साथ साथ टैप भी खुला है, वाटर इज रनिंग आउट. यू डोंट हैव टू डू दैट. यू हैव टू, एक बार आपने ब्रश अपना वेट कर लिया, ब्रश कर रहे हैं, उसके बाद आपको टैप क्लोज करना है. टैप खुला नहीं छोड़ते हैं, वाटर वेस्ट नहीं करते हैं. देर आर सो मैनी प्लेसेस वेयर पीपल आर हैविंग अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम फॉर वाटर. वी आर लकी, वी आर गेटिंग वाटर. सो वी हैव टू take care not to waste it. So in this lesson you've learned quite a lot of things about nature. You have learned to take care and protect your nature. Now we are going to do another lesson today, that is on page number 17, nothing but the truth.
नथिंग बट द ट्रुथ, मतलब और कुछ नहीं सिर्फ सच बोलना है। जब हम सच बोलते हैं तो सारे काम हमारे अच्छे से होते हैं। इट इज वेरी डिफिकल्ट टू स्पीक द ट्रुथ चिल्ड्रेन, बट वेन यू स्पीक विदाउट फीलिंग स्केयर देन एवरीथिंग इज ऑल राइट। नाउ ओवर देयर लुक एट पेज नंबर 17, यू कैन सी द पिक्चर। There is a father and his little son is there. Gautam, that little boy's name is Gautam. Gautam, who broke the tail light of my scooter? Was it you? Now the father is asking Gautam, Gautam, meri scooter ki tail light, jo piche light hai, wo aapne todi hai. Aap dekhna hai ki Gautam kya bolta hai. Listen carefully. Yes, papa. I hit my ball over there accidentally, but I am sorry. I'll not do it again. So Gautam ने बहुत हिम्मत करके उसने सच बोला और पापा को बता दिया, sorry papa, I did it, but I will not do it again. आगे से I will be careful. हम ध्यान रखेंगे कि हम ऐसा कोई काम ना करें। और पापा ने भी उसको forgive करा। जब आप कोई गलती करते हैं और आप सॉरी बोल देते हैं, दैट इज मच मच बेटर देन हाइडिंग थिंग्स। क्या होता है कभी कभी अगर हम लोग घर पे कोई गलती करते हैं, हमसे कोई गलती होती है, हम सोचते हैं मम्मी पापा से उसको छुपा लें, मम्मी पापा को बताएंगे नहीं। लेकिन मम्मी पापा को कभी ना कभी तो पता चल जाता है। उसके बाद मम्मी पापा आपसे पूछते हैं ना कि आपने ये करा था, तब आप सोचते हो मम्मी पापा को पता चल गया, अब हम सच बोले कि झूठ बोले। अगर सच बोलेंगे हो सकता है मम्मी पापा गुस्सा करेंगे, अगर झूठ बोलेंगे तो आज नहीं तो कल तो मम्मी पापा को पता चल जाएगा, तब भी प्रॉब्लम है। तो इट इज़ बेटर टू स्पीक द ट्रूथ, सच बोल के सॉरी बोलकर फिनिश। मम्मी पापा विल फॉरगिव यू, मम्मी पापा लव यू, एवरीबॉडी लव्स यू। तो हमेशा हमें सच बोलना है, झूठ नहीं बोलना है। जब भी हमसे कोई गलती होती है हमें जाकर सॉरी बोलना है और सच बताना है। कभी कभी क्लास में भी ऐसे होता था ना, जब आप केजी क्लास में थे, गलती से आपसे किसी का बुक नीचे गिर जाता है, किसी के बॉटल में पैर लग जाता है, तो यू हैव टू से सॉरी, सॉरी बोल देना है, जल्दी से सॉरी बोलना है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर किसी की गलती से आपने बुक क्या कॉपी बैग में रख दी है, तो आपको उसको निकाल के रिटर्न करना है। यू हैव टू गिव इट बैक, यू डोंट हैव टू हाइड इट एंड से नहीं मेरे पास नहीं है, मेरे बैग में नहीं है, मेरे पास नहीं है, दैट इज टेलिंग लाइज। यू हैव टू सर्च एंड इन केस इफ इट इज देयर यू हैव टू गिव इट बैक। सो वी ऑलवेज हैव टू स्पीक द ट्रुथ चिल्ड्रन। बहुत से लोग आजकल अपना काम करते हैं झूठ बोल के, दे टेल लाइज। इट्स वेरी इजी टू टेल लाइज। कभी कभी क्या होता है, क्लास अटेंड करने का मन नहीं है, मम्मी टुडे माय स्टमक इज पेनिंग, मम्मी माय हेड इज पेनिंग, और सोने का मन होता है, पेट में दर्द कुछ नहीं हो रहा है, मम्मी को सिर्फ बहाना बना के बोलते हैं मम्मी हेड इज पेनिंग, मम्मी स्टमक इज पेनिंग, दैट इज टेलिंग लाइज। यू डोंट हैव टू टेल लाइज स्ट्रेट अवे, मम्मी आज मन नहीं है मेरा क्लास अटेंड करने का। फिर मम्मी आपको समझाएंगे व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस, यू हैव टू अटेंड योर क्लास, क्लास अटेंड करके उसके बाद सो जाइएगा। सो यू हैव टू लर्न टू स्पीक द ट्रूथ, हर चीज़ में यू हैव टू लर्न टू स्पीक द ट्रूथ। नाउ लेट्स सी व्हाट इज़ रिटन हियर। चिल्ड्रेन, द अबव डायलॉग स्पीक्स ऑफ द ट्रूथफुलनेस ऑफ द बॉय हु वॉज ब्रेव इनफ टू एक्सेप्ट हिज फॉल्ट एंड बी ट्रू। We too should have the courage to speak the truth always. Gautam ne is picture mein, Gautam ne sach bola, apne papa ko sach bataya, he spoke the truth. Yes, so we also have the courage to speak the truth. Sach bolne ke liye bahut himmat chahiye hoti hai. Lekin agar sach bolenge to sab kuch theek hota hai. Now let's see the part. Vani, look in your book. Ashwil, Hania, look in your book. A good thought. The whole world stands for truthfulness. Where there is no truthfulness, there is only ruin.
पूरी वर्ल्ड में सब लोग सच बोलने के लिए कोशिश करते हैं और करते भी हैं, बहुत से लोग करते हैं, लेकिन जहाँ पर ट्रूथफुलनेस यानी कि सच बोलना नहीं होता है वहाँ पर बहुत सी प्रॉब्लम्स होती है। देयर इज ऑलवेज प्रॉब्लम देयर। अगर एक झूठ बोलेंगे फिर उसके बाद क्या होगा, अगर किसी को पता लग गया उस झूठ को छुपाने के लिए आपको एक और झूठ बोलना पड़ेगा, फिर पता चल गया कुछ फिर आपको उस झूठ को छुपाने के लिए एक और झूठ बोलना पड़ेगा। सो चिल्ड्रेन इट इज़ वेरी वेरी बैड टू टेल लाइज। एक सच बोलना इज वेरी ईजी। कभी कभी क्या होता है कुछ लोग झूठ बोलते रहते बोलते रहते बोलते रहते हैं और उनको याद भी नहीं होता उन्होंने क्या क्या बोला है और एंड में वो सच बोल देते हैं। ओके ना, फोल्ड योर हैंड्स, आई विल टेल यू वन स्टोरी। सिट स्ट्रेट। वंस अपॉन अ टाइम देयर वाज वन बॉय, हिज नेम वाज पिनोक्यो। हिज नेम वाज पिनोक्यो and Pinocchio used to always tell lies. वो हमेशा झूठ बोलता था। क्लास में जब वो जाता था मैम बोलती थी Pinocchio have you done your homework, वो बोलता था yes ma'am, बहुत smartly बोलता था yes ma'am, and when ma'am used to say okay show me your homework, वो copy निकाल के बाहर रखता था और homework not done, ma'am used to get angry and say Pinocchio अगेन यू टोल लाइज, तुमने फिर से झूठ बोला। पिनोकियो चुप हो जाता था। फिर इंटरवल टाइम में जब पिनोकियो के फ्रेंड्स उसको बोलते थे पिनोकियो कम लेट्स शेयर द टिफिन, व्हाट हैव यू ब्रॉट फॉर टिफिन टुडे, सो पिनोकियो यूज्ड टू से ओ आई डोंट वांट टू शेयर माय टिफिन विद यू, आई हैव ब्रॉट नाइस पेस्ट्रीज एंड कुकीज, एंड द चिल्ड्रन दे यूज्ड टू से लुक एट दिस पिनोकियो ही इज नॉट शेयरिंग विद अस, एंड पिनोकियो व्हेन ही यूज्ड टू ओपन हिज टिफिन and he used to find there mummy has given him sabzi and paratha, aur fir uske baad usko pata tha ki mummy ne tiffin mein sabzi paratha diya hai, lekin wo apne friends se he used to tell lies every day, he used to tell lies, and then mummy when he used to go back home mummy used to ask him so Pinocchio you were a good boy today in school, I hope you didn't trouble anyone, I hope you did your homework. He used to say, yes, mummy, I was a good boy. I did everything. And then mummy used to say, okay. But mummy ko pata tha, Pinocchio was telling lies. Mummy usko samjhati thi, Pinocchio, you are telling lies. Not the right thing. You did not do your homework also, but still you are saying that you did. You mustn't tell lies. It's a bad habit. Lekin Pinocchio, mummy ki baat sunta nahi tha. Fir uske baad, एक दिन क्या हो गया, व्हेन पिनोकियो वाज स्लीपिंग उसको ड्रीम में एक फेरी दिखती है और वो फेरी पिनोकियो से बोलती है पिनोकियो यू ऑलवेज टेल लाइज नो, नाउ यू आर गोइंग टू गेट अ पनिशमेंट फॉर ईच लाई दैट यू टेल, हर झूठ दो तुम बोलोगे उसके लिए तुम्हारी नोज बड़ी हो जाएगी। तो पिनोकियो को डर लग रहा था, अरे मेरी नोज कैसे बड़ी हो जाएगी, ये तो ऐसी ड्रीम है। जब वो मॉर्निंग में उठता है उसके बाद वो देखता है क्या कि उसकी नोज तो थोड़ी सी बड़ी हो गई है। फिर उसके बाद वो ड्रेसअप होकर स्कूल जाता, अगेन टीचर आस्क हैव यू डन योर होमवर्क, यस मैम, बट ही हैड नॉट डन हिज होमवर्क। हिज फ्रेंड्स आस्क व्हाट ही बॉट फॉर टिफिन, ओ आई बॉट लवली थिंग्स, एंड देन अगेन ही वाज टेलिंग लाइज, हिज नोज स्टार्टेड ग्रोइंग। And slowly, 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 Pinocchio's nose grew, and it became very long. जब वो घर जा रहा था, मम्मी भी देखी, मम्मी said, Pinocchio, you always tell lies, no? See, this is the punishment you are getting. And जब वो Pinocchio कहीं भी जाता था, पहले आगे उसकी nose जाती थी, उसके साथ साथ वो जाता था. Pinocchio was very upset, very sad. फिर finally उसने decide करा कि अब हम झूठ नहीं बोलेंगे. और एक दिन रात में वो सोता है. मम्मी ने उसको समझाया, उसने मम्मी को बताया, मम्मी आई हैड अ ड्रीम, उसमें फेरी आई थी, फेरी ने मुझे ऐसे बोला था, तो मम्मी ने बोला ओके नाउ यू प्रॉमिस द फेरी दैट यू विल नॉट टेल लाइज। सो जब वो स्लीप, व्हेन ही गोज टू स्लीप, देन ही प्रॉमिसेस द फेरी ओके आई विल नॉट टेल लाइज, आई विल बी अ गुड बॉय। देन द फेरी सेज ओके नाउ यू विल बी अ गुड बॉय, देन एवरीथिंग विल बी ऑल राइट। And from the next day, Pinocchio becomes a good boy. He goes to school. His homework was not done though. The teacher asked him, have you done your homework?
He says, "No, ma'am." Ma'am said, "Oh, Pinocchio, you are speaking the truth. Let me see your copy." Pinocchio said, "Yes, ma'am, now I will not tell lies. I will be a good boy." And everybody in the class was happy with Pinocchio. Everybody said, "Oh, now Pinocchio has become a good boy. He doesn't tell lies." So remember, children, it's very important to speak the truth. हमें हमेशा सच बोलना है, कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए, बिकॉज कभी ना कभी हमें उस झूठ के लिए, लाइज के लिए पनिशमेंट मिलती है. ओके, नाउ कमिंग बैक टू पेज नंबर 17, यू हैव अनदर स्टोरी हियर. वंस अपॉन अ टाइम देयर वाज अ टाउन, ऑलमोस्ट ऑल द पीपल ऑफ दैट टाउन वर विकेड. विकेड मींस बैड, दे वर नॉट गुड पीपल. एक टाउन था और वहां के जो लोग थे वो सब बहुत झूठ बोलते थे, बहुत गलत गलत काम करते थे. एंड वन पर्सन वॉज देयर, हिज नेम वॉज एब्राहम. देयर वॉज वन मैन, हिज नेम वॉज एब्राहम. एब्राहम वॉज एन ऑनेस्ट मैन, वो हमेशा सच बोलते थे. तो गॉड ने एब्राहम को दीप में आकर बोला, एब्राहम आई एम गोइंग टू पनिश ऑल द पीपल, दे आर टेलिंग लॉट ऑफ लाइज एंड दे आर वेरी विकेड. एब्राहम वॉज फीलिंग सैड बिकॉज वो सबसे प्यार करते थे. तो उन्होंने गॉड से बोला, गॉड इफ देर आर ओनली 50 पीपल विल यू फॉरगिव देम, क्या आप उनको माफ कर देंगे. गॉड सेज ओके एब्राहम, आई विल फॉरगिव देम. फिर एब्राहम ने सोचा एक बार और ट्राई करके देखते हैं. ही आस्क्ड गॉड, गॉड व्हाट इफ देर आर ओनली 40 पीपल, अगर 50 ना हुए सिर्फ 40 पीपल मिलेंगे जो गुड हैं, जो सच बोलते हैं. So God says, all right, Abraham, because you are a good man and you are asking me, तुम अच्छे हो इसलिए तुम्हारी बात हम सुनेंगे. And God saves everybody. Then Abraham says, what if there are only 30 people? अगर सिर्फ 30 people मिले फिर क्या करेंगे. God ने बोला, हम okay Abraham, क्योंकि आप बोल रहे हैं आप बहुत अच्छे हैं इसलिए हम आपकी बात मानेंगे. And God says, okay, I will not punish them. Then Abraham says, एक बार और ट्राई करके देखते हैं. God, if there are only 20 people, God says, okay. Sidra straight, God says, okay, if there are 20 people, then also I will not punish anybody. Now Abraham was thinking, God ने अभी तक बोला है अगर 20 भी good people मिलेंगे तो भी हम किसी को punish नहीं करेंगे, तो एक बार और ट्राई करते हैं. Then Abraham says, God, if there are only 10 people, God says, okay, Abraham, you are a very nice man. आप बहुत अच्छे हैं, आप कभी झूठ नहीं बोलते हैं, कोई गलत काम नहीं करते, तो हम आपकी बात सुन के और हम किसी को भी पनिश नहीं करेंगे. I will leave everybody, but you have to tell them to be good people. आपको उन्हें समझाना है कि अच्छा बनना है, झूठ नहीं बोलना है, गलत काम नहीं करना है. ओके, नाउ आई एम गोइंग टू रीड पेज नंबर 17. नाउ ऑन पेज 17 यू हैव द पिक्चर ऑफ अ वेरी फेमस पर्सन. कैन यू सी द पिक्चर सिद्रा, कैन यू सी दैट पिक्चर, टेल मी हु इज दैट. एक पिक्चर है ब्लैक एंड व्हाइट में, दैट पिक्चर इज ऑफ महात्मा गांधी. वेरी गुड, दैट्स अ पिक्चर ऑफ महात्मा गांधी. ही इज द फादर ऑफ द नेशन चिल्ड्रन, ही इज अ फादर ऑफ द नेशन एंड ही ऑलवेज यूज्ड टू स्पीक द ट्रूथ. वो हमेशा सच बोलते थे, कभी भी झूठ नहीं बोलते थे. ओके, नाउ लेट्स रीड. वंस अपॉन अ टाइम देयर वाज अ टाउन, ऑलमोस्ट ऑल द पीपल ऑफ दैट टाउन वर विकेड. विकेड मींस बैड. One man named Abraham was a kind and God-fearing man. He was a kind man, God-fearing, God से डरता था, उसको पता था God हम लोग के सारे काम देखते हैं, तो वो कोई भी गलत काम कभी नहीं करते थे. One day when God got fed up of the wickedness of this town, he asked Abraham. एक दिन जब God बहुत परेशान हो गए थे, तब उन्होंने Abraham से बोला, I am going to destroy this town tomorrow morning. कल सुबह हम इस टाउन को पनिश करेंगे, पूरा डिस्ट्रॉय करेंगे. You take your family and leave this town. Turn the page. God told him, you take your family and leave this town tonight only. Tonight means आज रात को. Abraham said to God,
हैव मर्सी अपॉन देम, देर आर सम गुड पीपल. एब्राहम ने, एब्राहम खुद बहुत अच्छे थे, ही वॉज अ वेरी गुड पर्सन, तो उन्होंने सोचा कि गॉड से हम प्लीज करेंगे तो गॉड मेरी बात सुनेंगे. सो ही सेड हैव मर्सी अपॉन देम, देर आर सम गुड पीपल, विल यू किल देम ऑल्सो. एब्राहम ने बोला सब लोग खराब नहीं है, कुछ तो अच्छे भी हैं, क्या आप वो कुछ खराब के वजह से सबको किल कर देंगे. देन गॉड रिप्लाइड आई विल फॉरगिव देम इवन इफ देर आर 52 पीपल आउट ऑफ दीज थाउजेंड्स ऑफ पीपल. गॉड ने बोला वो थाउजेंड्स ऑफ पीपल जो है उनमें से अगर 50 लोग भी होंगे तो भी आई विल फॉरगिव देम. एब्राहम आस्क्ड विद डाउट इफ देर आर ओनली 40 पीपल. एब्राहम ने पूछा अगर सिर्फ 40 पीपल है विल यू फॉरगिव द होल टाउन. गॉड रिप्लाइड यस आई शैल. अगेन विद डाउट एब्राहम आस्क्ड इफ ओनली 30 आर देयर. गॉड सेज यस आई शैल फॉरगिव देम. अगेन एब्राहम आस्क्ड इफ ओनली 20. गॉड सेड आई शैल फॉरगिव देम. अगेन एब्राहम आस्क्ड. नाउ ही वाज वेरी पजल्ड बट ही वाज ट्राइंग टू gather all his courage and then he asked again, he requested God if there are only 10 true people. God said I shall forgive them. Agar 10 bhi honge to bhi hum unko maaf kar denge, I will forgive them. Now Abraham got extremely nervous but somehow again he gathered all his courage. If there are only 5 true people would you kill them all. Agar sirf 5 थाउजेंड में से सिर्फ 5 गुड पीपल होंगे गॉड, तब भी क्या आप पूरे टाउन को डिस्ट्रॉय कर देंगे. तब गॉड ने स्माइल करते हुए एब्राहम से बोला. गॉड को समझ में आ गया एब्राहम इज वेरी स्मार्ट. एब्राहम सबको बचाना चाहते थे, वो चाहते थे कि किसी को भी गॉड पनिश ना करें, इसलिए उन्होंने, गॉड ने स्माइल करते हुए बोला आई शैल फॉरगिव दिस होल टाउन. So this story tells us how great these true people are. When there are only wicked people all around the world, they are being saved by a handful of true people. What is happening, children? जो अच्छा काम कर रहे हैं वो बहुत कम लोग हैं. जो good people हैं वो कम हैं. और जो wicked हैं, जो बहुत lies बोलते हैं, बहुत गलत काम करते हैं, वो ज्यादा हैं. लेकिन जो good people हैं वो बाकी सबको प्रोटेक्ट करते हैं, वो सबको बचाने की कोशिश करते हैं. अश्विन नागर पुट योर पेंसिल डाउन. दे टेक केयर, दे ट्राई टू सेव द अदर्स. दूसरों को भी वो प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं. सो द विकेड पीपल आर बीइंग सेव्ड बाय द गुड पीपल. देयर इज वन इंटरेस्टिंग थिंग टू नोट. The most wicked people who always tell a lie like to hear the truth from their colleagues, their servants and their own family members. Sometimes it becomes very difficult to speak the truth. But we should always be truthful. Pata hai kya hota hai? Jo log hamesha jhoot bolte hai na, unko dusro se sach sunne mein bahut achha lagta hai. They want to hear the truth. Dusro se sach sunna chahte hai. And it is very difficult to speak the truth. सच बोलना बहुत मुश्किल है, but हमें बोलना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए. Alright? So with that, we come to the end of your moral science period. You will read this lesson very carefully. Okay? Now we'll meet after the break. Have a nice time. Take a nice break, children.